नमस्ते दोस्तों। चलिए आज बनाते हैं एकदम इजी और झट से बनने वाला गुजराती नाश्ता कच्ची मकई का पोहा, जिसे बारिश में खाने का मज़ा ही अलग है। तो सबसे पहले हम सारी मकई को कद्दूकस कर लेंगे। मैंने यहाँ पर कच्चे दानों वाली देसी मकई का यूज़ किया है। आप चाहें तो अमेरिकन स्वीट कॉर्न का भी यूज़ कर सकते हैं। मकई सिलेक्ट करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि मकई के दाने एकदम कच्चे हों, तभी पोहा एकदम नरम और खिला खिला बनकर तैयार होगा। मैंने यहाँ पर 4 भुट्टों का यूज़ किया है, जो 2 लोगों के लिए नाश्ते के लिए काफ़ी है। तो लीजिए दोस्तों, सभी मकई को हमने इसी तरह से कद्दूकस कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक पैन में 1 चम्मच जितना तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल गरम होते ही हम राई और सफ़ेद तिल का तड़का लगा देंगे। राई और तिल अच्छे से चटक जाए तब हम ऐड कर लेंगे करी लीव्स और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर 2 मीडियम साइज़ की हरी मिर्च का यूज़ किया है, पर आप अपने हिसाब से आपको जितना तीखा चाहिए उतनी हरी मिर्च को यूज़ कीजिए। मिर्च के टुकड़ों को अच्छे से सौटे कर लेंगे और बाद में हम ऐड कर लेंगे थोड़ी सी हल्दी, धनिया पाउडर और एकदम थोड़ी सी लाल मिर्च। सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। अब हमने जो मकई कद्दूकस करके रखी थी उसे हम ऐड कर लेंगे। अब मकई को मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। जैसे जैसे ये पकता जाएगा, इसका दाना दाना एकदम फूलकर पोहे जैसा टेक्सचर हो जाएगा। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में इसे हम चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे 1 चम्मच शक्कर। अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो ये स्टेप आप स्किप कर सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, शक्कर भी अच्छे से मेल्ट हो गई है और एकदम नरम और दानेदार पोहा बनकर तैयार है। गैस की आंच को बंद करके हम ऐड कर लेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। चलो, नाश्ता तो बनकर तैयार है। अब बारी है इसकी प्लेटिंग की। तो एक सर्विंग बाउल में ले लीजिए पोहा, ऊपर से डालिए थोड़ा सा नींबू का रस, और इसे गार्निश कीजिए बारीक वाले नमकीन से। बस, ये खाने के लिए एकदम तैयार है।